गाइस, आपका फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक और स्पीकर। यह है पोर्टेबल स्पीकर वायरलेस। आप चलिए, आप देख सकते हैं इसका बॉक्स पर बात करते हैं। इसके बॉक्स के बारे में क्या दे रहा है। इसका मॉडल नंबर दे रहा है हमें A005। और आप देख सकते हैं इसमें बैटरी, FM, मेमोरी कार्ड और USB केबल, USB डाल सकते हैं, पेन ड्राइव। ठीक है, आइए अब इसे ना डिटेल दे रखी है हमें कुछ, आप देख सकते हैं। हमें कलर भी मिलते हैं, ब्राउन, फौजी कलर, रेड, ग्रीन, ब्लू। हमारे पास ग्रीन कलर है। चलिए आइए हम इसको ओपन करते हैं। ओ, इससे पीछे भी दे रखे हैं हमें कुछ। चलिए आप देख देख लिए। चलिए अब हम इसको, स्पीकर को हमने डिब्बे से बाहर निकालते हैं। आप देख सकते हैं इस डिब्बे में हमें कुछ नहीं दे रखा। बस है ना एक वो आएगी, एक हमें बस है ना USB केबल दे रखी है चार्जिंग के लिए। चलिए, और अगर आपको ये ख़रीदना है तो नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, जाके खरीदिएगा। और इसकी प्राइस लगभग हमें पड़ी है 400 रुपये, इसकी प्राइस है। चलो अब हम स्पीकर पे आते हैं। स्पीकर पे हमें कुछ बटन दे रखे हैं, कैसे आप देख सकते हैं। ये है लाइट का बटन, ये है वॉल्यूम डाउन मोड, वॉल्यूम अप एंड पावर ऑफ ऑन बटन। अब हम इसके आपको एक डोर दे रखी है हाथ में डालने के लिए। और इससे पीछे हमें दे रखा है एक चार्जिंग स्लॉट, USB स्लॉट और है ना एक SD कार्ड स्लॉट। और चलिए अब इसका मटेरियल देखें आप। और इसकी आगे है इसकी जाली लोहे की, और पीछे है ना ये मटेरियल है प्लास्टिक। तो चलिए हम इसका है ना साउंड टेस्ट करते हैं। Bluetooth mode. Connected. इसमें लाइटें भी चेंज होती हैं, बहुत तरीके की हैं, 3-4 तरीके की लाइटें एक चलाइए बंद कर लिए।